सत श्री अकाल जी। एक बार फिर तो बहुत बहुत स्वागत है तुहाडा सारिआं दा इस समाजिक सिक्ख्या क्लास के विच। दसवीं श्रेणी के लिए एक मॉडल टेस्ट पेपर की तरह 40 महत्वपूर्ण पेपर जिहड़े क्वेश्चन असी तैयार किए अपने वालों वो लैके तुहाडे कोल हाजिर हाँ। बड़े ही वधिया तरीके नाल तुसीं इस दी रिविजन लैनी है, फटाफट इस दे आंसर बोल रहे हैं, आंसर अपने कोल टिक करते रहना है। बार बार वीडियो में देख के तुसीं इस दे नोट्स की प्रिपेयर कर सकते हो, फिर रिविजन लै सकते हो। एक अभ्यास पेपर की तरह ये पेपर तैयार किया गया है। पहला प्रश्न है इसका, विश्व में भारत के कब्जे में कितने प्रतिशत खेत्र हैं, यानी कि विश्व के खेत्रफल में जो भारत के कब्जे में कितने प्रतिशत जो खेत्र आता है विश्व में देखिए, तो इसका जो सही आंसर है चार ऑप्शन साले सानू दिते होंगे। जिस तरह तुम्हें सारे जानकारी है कि एम सी क्यू जो सा फस्ट टर्म का पेपर रहने वाला है, तो उस एम सी क्यू के लिए एक छोटी जी कोशिश है कि तुम्हें वो तो वे पेपर वो बना के सेंड किए जा कि उसका बड़े वधिया तरीके अभ्यास कर सको। तो फस्ट है विश्व में भारत के कब्जे में कितने प्रतिशत खेत्र है, तो इसका सही आंसर यह है जी 2.2% जो खेत्र भारत के हेठ आता है, खेत्र के हेठ आता है। आजादी तो पहला भारत में कितनियां रियासतों में वंडिया गया सी, जो आजादी तो पहला भारत में कितनियां रियासतों में वंडिया गया सी, इसका सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा 562 रियासतों के भारत में वंडिया गया सी। जेकर तुसी भारत में लिंग अनुपात का पता लगाना चाहते हो ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੇਠ ਦਿੱਤੇ ਫਾਰਮੂਲੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਸਮਝੋਗੇ, ਚੁਣਨਾ ਪਸੰਦ ਕਰੋਗੇ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਹੇਠ ਸਾਨੂੰ ਫਾਰਮੂਲੇ ਲਿਖੇ ਗਏ ਆ ਲਿੰਗ ਅਨੁਪਾਤ ਪਤਾ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਪ੍ਰਤੀ 100 ਮਰਦਾਂ ਮਰਦ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਪ੍ਰਤੀ 1000 ਮਰਦਾਂ ਪਿੱਛੇ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਤੀ 500 ਮਰਦਾਂ ਪਿੱਛੇ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਪ੍ਰਤੀ 10,000 ਯਾਨੀ ਕਿ 1,00,000 ਮਰਦਾਂ ਪਿੱਛੇ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਰਹੇਗਾ ਉਹ ਰਹੇਗਾ ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪ੍ਰਤੀ 1000 ਮਰਦਾਂ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਲਿੰਗ ਅਨੁਪਾਤ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਚੌਥਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਵਰਨਾਮਾਲਾ, ਕੁਦਰਮੁਖ ਅਤੇ ਉਸ਼ਾਗਿਰੀ ਚੋਟੀਆਂ ਕਿਸ ਘਾਟ 'ਤੇ ਸਥਿਤ ਹਨ, ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਰਹੇਗਾ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਪੱਛਮੀ ਘਾਟ। ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੰਬਰ 5 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਗੋਡਵਿਨ ਆਸਟਿਨ K2 ਕਿਸ ਪਰਬਤ ਲੜੀ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਸ ਪਰਬਤ ਲੜੀ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਇਸਦਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਕਰਾਕੋਰਮ ਜਿਹੜੀ ਪਰਬਤ ਲੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੁਐਸਚਨ ਟਿਕ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਨੋਟਸ ਇਸ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਭਾਰਤ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਚੀ ਚੋਟੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਦਾ ਆਂਸਰ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਉੱਚੀ ਚੋਟੀ ਕੰਚਨ ਜੰਗਾ, ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕੰਚਨ ਜੰਗਾ, ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇਸ ਦਾ ਸਹੀ ਰਹੇਗਾ। ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੰਬਰ 7 ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦੱਖਣ ਪੱਛਮੀ ਮੌਨਸੂਨ ਹਵਾਵਾਂ 1 ਜੂਨ ਨੂੰ ਪੱਛਮੀ ਤੱਟ 'ਤੇ ਭਾਰੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਹਨ। ਜਦੋਂ 1 ਜੂਨ ਨੂੰ ਪੱਛਮੀ ਦੱਖਣ ਪੱਛਮੀ ਮੌਨਸੂਨ ਹਵਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ 1 ਜੂਨ ਨੂੰ ਤੱਟ 'ਤੇ ਭਾਰੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਤਾਂ ਸਹੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਹੈ ਮਾਨਸੂਨ ਬਰਸਟ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੌਨਸੂਨ ਦਾ ਫਟਣਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜੋ 1 ਜੂਨ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦੱਖਣੀ ਪੱਛਮੀ ਤੱਟ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੌਨਸੂਨ ਹਵਾਵਾਂ ਵਰਖਾ ਕਰਦੀਆਂ ਹਨ ਜੂਨ ਵਿੱਚ। ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੰਬਰ 7 ਹੈ, ਸੁੱਕੇ ਅਤੇ ਸੁੱਕੇ ਖੇਤਰਾਂ ਵਿੱਚ ਯਾਨੀ ਕਿ ਖੁਸ਼ਕ ਖੇਤਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵਗਣ ਵਾਲੀਆਂ ਗਰਮ ਹਵਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਸੀ ਰਹੇਗਾ ਲੂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਟੈਂਡਰਡ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਫਿਰ ਉਸਦਾ ਆਂਸਰ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਐਮ ਸੀ ਕਿਊ ਜਿਹੜੇ ਪੇਪਰ ਸਾਨੂੰ ਆ ਰਹੇ ਉਸਦਾ ਕੰਮ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬੜੇ ਹੀ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਸਮਝਣਾ ਹੈ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਵਰਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜਸ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਉਲਝਾਉਣ ਦੀ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੋਏਗੀ, ਬਟ ਬੜੇ ਹੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸਮਝ ਕੇ ਉਸਨੂੰ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਕਿਸ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ 1,000 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਵਰਖਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਤਾਂ ਕਿਸ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ 1,000 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਜਿਹੜੀ ਵਰਖਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, 1,000 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਵਰਖਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਰਹੇਗਾ ਜੀ। ਜਿਹੜਾ 9ਵਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡੀ ਮੇਘਾਲਿਆ, ਤਾਂ ਮਨੀਨ ਸਿੰਘ ਨਰਮ ਜਾਂ ਜੋ ਸਥਾਨ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਰਖਾ ਕਾਊਂਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ 1,000 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਰਖਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਭਾਰਤ ਦੇ ਕੁੱਲ ਖੇਤਰਫਲ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਹਿੱਸਾ ਜੰਗਲਾਂ ਹੇਠ ਢੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਹੈ 22.7, ਯਾਨੀ ਕਿ 22.7% ਹਿੱਸਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜੰਗਲਾਂ ਹੇਠ ਢੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਨਾਂ ਦੱਸੋ ਜੋ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 5.5 ਲੱਖ ਵਰਗ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੇ ਖੇਤਰ ਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ 7 ਤੋਂ 8 ਮੀਟਰ ਤੱਕ ਡੂੰਘੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ ਮਿੱਟੀ ਹੈ ਜੀ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਗੈਸ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ 40ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨੇ ਆਂਸਰ ਸਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ, ਕਾਲੀ ਮਿੱਟੀ ਇਸਦਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਰਹੇਗਾ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਅਭਿਆਸ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਕਾਜ਼ੀਰੰਗਾ
भारत के किस राज्य में स्थित है? काजीरंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, असम, असम राज्य के विच जिहड़ा काजीरंगा स्थित है जी। प्रश्न नंबर 13, केड़ा कारक खपत नू सब तो वध प्रभावित करता है? केड़ा कारक है जिहड़ा खपत नू सब तो वध प्रभावित करता है? तो सी सही रहेगा, आमदन है जिहड़ी वो खपत नू सब तो वध प्रभावित करती है, यानी कि जो साडी आमदन वधदी करदी है तो खपत ते भी उसका प्रभाव पैंदा है। अगला प्रश्न है, थोड़ा ध्यान दे नाल पढ़ना है। चंदन के पिता कोल एक बेकरी है जिस तो उसनू सालाना जिहड़ी आमदन वजो 6 लाख रुपए प्राप्त होंगे हैं। इस तो वो 4 लाख रुपए वस्तां ते सेवावां ते खर्च करता है, वो कच्चा माल अते मशीनरी खरीदने ते 2 लाख रुपए खर्च करता है। अर्थशास्त्र की शब्दावली विच उस द्वारा की क्रिया की गई सी, यानी कि जो 2 लाख रुपए उसने खर्च किए हैं या चाह वो की क्रिया की गई है उस वालों, तो क्वेश्चन नू बड़े ही ध्यान दे नाल समझन तो बाद तुसी आंसर टिक करना। इसका सही आंसर आंसर सी होएगा जी, निवेश। ठीक है जी, तो इस तरह के क्वेश्चंस नू ध्यान नाल बार बार क्वेश्चन पढ़ना है, फिर उसका आंसर क्लिक करना है। केड़ा निवेश लाभ अते आमदनी के पद्धर ते निर्भर करता है? तो केड़ा निवेश है, तो ऑप्शन बी है प्रेरित निवेश, जो लाभ अते आमदनी के पद्धर ते निर्भर करता है। प्रश्न नंबर 16, फिर बड़े ध्यान नाल पढ़ो जी। राहुल ने फैक्ट्री में कंप्यूटराइज मशीनां लगाइयां हन, उसके कुछ कर्मचारियों की नौकरी इसलिए चली गई क्योंकि उन्होंने कंप्यूटर का ज्ञान नहीं सी, एक किस किस्म की बेरोजगारी है? तो हाँ जी आंसर गैस करो, तो केड़ा आंसर सही होएगा, हो सकता तो आंसर सही हो, तकनीकी बेरोजगारी डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है जी, क्वेश्चन नंबर 17 है जी। मुंबई तो थाने विचकार भारत में पहली रेलवे लाइन कदों बनाई गई? तो इसका सही आंसर ए होएगा, 16 अप्रैल 1853 ईस्वी में मुंबई तो थाने विचकार भारत में पहली रेलवे लाइन जो चलाई गई, जो बनाई गई सी। हेठ लिखिया विचों केड़ा आर्थिक बुनियादी ढांचे के नाल संबंधित है? RBI, व्यापारिक बैंक, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थावां, या ये सारे का बड़े ही ध्यान आंसर नूं क्लिक करो। हाँ जी, अपना अंदाजा जरूर लगाते रहना है, तां डी जिहड़ा सही ऑप्शन रहेगा, सारे ही जिहड़े आर्थिक बुनियादी ढांचे नाल संबंधित हन। इन्हां विचों किहड़ा संचार का साधन है? रेलगड्डी, बस, टैलीफोन, हवाई जहाज। तो बड़े ही ध्यान दे नाल आंसर देखना, सी आंसर सही रहेगा, संचार का साधन पूछा गया था, टैलीफोन इसका सही आंसर रहेगा। विश्व विच भारतीय रेलवे का दर्जा की है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, पहला, तीजा, चौथा या पंजवां? ते इसका सही आंसर है जी, चौथा है जी, विश्व में भारतीय जी रेलवे का दर्जा। किस मुगल बादशाह के काल में दो दरियावां के विचकार की धरती को दुबाबा कहा जाता सी? तो इसका सही आंसर रहेगा सी, अकबर के समय के जिहड़ा इसनों दुबाबा जिहड़ा ये कहा जाने लगा। ओके जी, 1911 ईस्वी में किहड़े अंग्रेज वायसराय ने दिल्ली में पंजाब तो वक् करके हिंदुस्तान की राजधानी बनाया? ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, डी लॉर्ड डलहौजी, सॉरी लॉर्ड हार्डिंग द्वारा जिहड़ा 1911, ठीक है, दिल्ली में पंजाब तो वक् करके हिंदुस्तान की राजधानी बनाया गया सीगा। अगला साडे कोले प्रश्न, 1947 भारत की वंड समय 29 जिले विचों किन्ने जिले पंजाब नूं दित्ते गए सन? तां ऑप्शन बी 13 जिले जिहड़े साडे पंजाब वाले हिस्से आए सन, ते जिहड़े बाकी रहिंदे जिले सीगे उह पाकिस्तानी पंजाब दे हिस्से गए सन। लोधी राजवंश की स्थापना किसने कीती? बहलोल खान लोधी इसका सही आंसर रहेगा जी, ऑप्शन ए। गाजी खां दा दौलत खां नाल की रिश्ता सी? इस तरह के क्वेश्चन भी आएंगे जी, बड़े ही ध्यान दे नाल सारे ही तुसी रिवीजन लेनी है। इसका सही आंसर रहेगा पुत्र, गाजी खां दा दौलत खां नाल की रिश्ता सी, तां सी आंसर सही है जी, पुत्र। हाँ जी, प्रश्न नंबर 26 है, दिलावर खां कौन सी? दिलावर खां कौन सी? दौलत खां लोधी का पुत्र, दौलत खान का पिता, ठीक है जी, या इब्राहिम लोधी का पुत्र, या इब्राहिम लोधी का पिता? था इस जो सही आंसर है आंसर बी, जो साढ़े को है इब्राहिम लोधी का पुत्र सीगा। ठीक है, अगला प्रश्न है साढ़े को, प्रश्न नंबर 27, गुरु जी पीर बुड्ढन शाह कितने मिले सन? गुरु जी पीर बुड्ढन शाह कितने मिले सन, यानी कि गुरु नानक देव जी जिहड़ा पीर बुड्ढन शाह कितने मिले सन? हिमाचल प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, या आंध्र प्रदेश के? सही आंसर है जी, हिमाचल प्रदेश के, जिहड़े गुरु नानक देव जी की पीर बुड्ढन शाह दे नाल मुलाकात हुई सी। राजा शिवनाभ या शिवनाथ किस स्थान दे सन? राजा शिवनाभ या शिवनाथ किस स्थान दे सन? तो इसका जो सही आंसर रहेगा बी, श्रीलंका का जो ये राजा सीगा जिसका नाम शिवनाथ या शिवनाभ सी, श्रीलंका तो सीगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, श्री गुरु नानक देव जी के दे पिता जी किस पट्टी जागीरदार अधीन पटवारी सन? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, राय बुलार, जिहड़ा इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन 30 है,
1699 ईस्वी में सिख इतिहास में कौन सी घटना वापरी सी? विसाखी में आनंदपुर में मनाई गई सी, खालसे की सिरजना हुई सी, गोविंद राय गुरु गोविंद सिंह बने? अपरोकर सारे तो सही आंसर तुम्हें सारे नु ही पता होगा, डी रहेगा, गुरु ये सारिया ही घटनावां घटिया सन। 31 प्रश्न है जी, कच्ची गढ़ी चमकौर साहब विखे गुरु गोबिंद सिंह जी दे नाल किन्ने सिख सन? इसका सही आंसर ए है जी 40 सिख सन। प्रश्न नंबर 32 है, भारतीय संविधान की कौन धारा भारतीय नागरिकों को वख-वख आजादियां प्रदान करती है? तो सही आंसर बी रहेगा 19वीं धारा जी, इसका सही आंसर रहेगा। 33 है जी, भारत के किस देश तो संसदीय शासन मंडल अपनाया, किस देश तो संसदीय शासन सॉरी मॉडल अपनाया गया, यानी कि किस देश तो लिया गया संसदीय शासन प्रणाली का जो मॉडल सी, यानी कि नमूना सी, किस देश तो लिया गया? तो इसका जो सही आंसर रहेगा डी इंग्लैंड तो ये नमूना लिया गया है। भारत के गणराज में शासन करने की शक्ति किस कोल है? ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जी, लोक इसका जो सही आंसर आऊगा लोगों या लोक इतने लिखा होया है, तो लोगों के कोल भारत जी शासन करने की असली शक्ति दिती गई है। प्रश्न नंबर 35 है, देश के मुख्य फौजी जरनेलों के कमांडर की नियुक्ति कौन करता है? तो ऑप्शन सी सही रहेगा जी, राष्ट्रपति इसका सही आंसर है। 36 लोक सभा दी मीटिंगां दी प्रधानगी कौन करता है? तो इसका सही आंसर भी सी है जी, स्पीकर जिहड़ा लोक सभा दी मीटिंगां दी प्रधानगी करता है। 37 क्वेश्चन नंबर 37 है, लोक सभा दा मैंबर बनने लई घट्टो घट उम्र किन्नी होनी चाहीदी है? तो सही आंसर डी रहेगा 25 साल जिहड़ी उम्र होनी चाहीदी है। राज दी सर्वोच्च अदालत है, राज दी सर्वोच्च अदालत है, ध्यान नाल प्रश्न पढ़ना जिस तरह मैं पहला भी दस्या है, फिर उसका आंसर क्लिक करना, जिला अदालत, हाई कोर्ट, लोक अदालत या सुप्रीम कोर्ट? तो सही आंसर रहेगा राज दी, पूछा साढ़े तो असी इस सही आंसर टिक करेंगे बी हाई कोर्ट। पंजाब राज विधानसभा के किन्ने मैंबर हैं? तो इसका सही आंसर साढ़े को रहेगा जी बी 117 मैंबर ने पंजाब राज विधानसभा के। प्रश्न नंबर 40 है, राज विच किन्ने समय लिए एमरजेंसी लगाई जा सकती है? तो इसका भी सही आंसर बी है जी 6 महीने के लिए राज विच एमरजेंसी लगाई जा सकती है। तो कोशिश रहेगी इसी तरह ही तुहाडे तक जिहड़े मॉडल टेस्ट बना के तुहानू पेपर बना के सेंड किए जाने, इन्हों का अभ्यास करते रहना, साडे पेपर बहुत ही नेड़े आ, तुहानू सारयां नू पेपर दे लई बहुत बहुत शुभकामनावां, तुहाडा सारयां दा समय हमेशा शुभ रहे। चैनल में सबसक्राइब जरूर कर लेना ताकि हरेक वीडियो तुहाडे तक पहुँचती रहे, कोशिश रहेगी कि वध तो वध तुहाडा अभ्यास करवाया जाए पेपरों तो पहले। धन्यवाद।